रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामाबाद होटल रूम से आपको मेरी तरफ से आदाब सलाम। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे। अभी जी तकरीबन जो है ना 4 बजने वाले हैं शाम के। तो पुत्री को बस परिंदे देखने का शौक़ है मेरी तरफ। तो सबसे पहले हमने जाना है बर्ड्स पार्क है कि यहाँ पर इस्लामाबाद, वहाँ पर जाना है। अगर वहाँ से जल्दी फारग हो गए तो फिर उसके बाद जाना है जी फैसल मस्जिद। तो देखते हैं, पुत्री को एक परिंदे देखने का, एक झूले लेने का शौक है। एक कहती मैंने बंदर जरूर देखना है। चल पुत्री बंदर देखिए, ठीक है चलो जी। इधर आओ जी, इधर आओ जी, इधर आओ जी। बंदर देखना जी, क्या देखना जी? बंदर देखना जी, बंदर ठीक है। अभी जी मैं गेस्ट हाउस है, हमने एक गेस्ट हाउस में कमरा लिया हुआ है। तो मैं इस्लामाबाद आया हूँ, जिस तरह आपको पता है। तो यहाँ मैंने 2-3 दिन रहना है, 2-3 दिन घूमना फिरना है। उसके बाद फिर इंशाल्लाह जाएंगे हम अपने घर। तो अभी जा रहे हैं जी यहाँ से बर्ड्स पार्क, उसके बाद फैसल मस्जिद। और जो चीज़ें रहेगी वो इंशाल्लाह कल देखेंगे, और जो कल भी रहेगी वो इंशाल्लाह परसों देखेंगे। मेरी पूरी कोशिश है कि अपनी फैमिली को और आप खुद भी जो है ना इस्लामाबाद की जो अच्छी विजिटिंग प्लेस है वो ज़रूर विजिट करवाऊँ। तो अभी मेरे साथ फ्रंट सीट पे लेटी हुई है छोटी पुत्री है, देखें धूप लग रही है इसको। ये छोटी पुत्री लेटी हुई है। अब ये गलती निकालना ना शुरू कर देना कि फ्रंट सीट पे छोटे बच्चों को बिठाना या लेटाना मना है। हम जा रहे थे, निकलने लगे थे, तो बड़ी पुत्री फातिमा कहती है मैंने शी करनी है। वो मामा के साथ चली गई है बाथ में। तो थोड़ी देर के लिए इसको यहाँ पर लेटाया है। तो जब गाड़ी में ड्राइव करूँगा तो ये इंशाल्लाह पीछे जाके सो जाएगी पुत्री पिछली सीट पे। क्या गल दूध सट दे पे ये देखिए माशाल्लाह। ये जी होटल है जहाँ पर स्टे करनी है। गाड़ी पार्किंग की है बाहर वक्ती तौर पे। अभी सारी बात है जाना घूमने फिरने के लिए। और ये है जी इस्लामाबाद, इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। इस्लामाबाद बहुत खूबसूरत शहर है। और ये है जी इस्लामाबाद, इंशाल्लाह आपको इस्लामाबाद की सैर करवाएंगे। पाकिस्तान के सबसे खूबसूरत तरीन शहर हैं जो उनमें शुमार होता है इस्लामाबाद। जी लेक व्यू पॉइंट है, इसको बर्ड्स पार्क भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम आ गए हैं, तो खुद भी सैर करते हैं, इंशाल्लाह आपको भी दिखाते हैं। बड़ा खूबसूरत नज़ारा है, खूबसूरत इस्लामाबाद माशाल्लाह। पुत्री कितने बैठनी गड्डी ते वो खलवा लेंदे ने। चल पुत्री जो है ना झूला लेने लगी है मेरे साथ गाड़ी में बैठ के। चल पुत्री चलो पैदरा पलटी कर लिए जी। पुत्री यहाँ झूला लेने लगी है, लेकिन इसने झूले के भी लिए नहीं, डरती है। चलो जी।
है जी बर्ड पार्क, जिसका मुझे शौक है और पुत्री को भी देखने है। कि ये देखो ऊपर इन्होंने पूरे जाल वगैरह लगाया हुआ है कि परिंदे बाहर ना निकलें। खुला ओपन माहौल बनाया है इनके लिए। इंटर होते हैं, देखते हैं, यहाँ पर खुले परिंदे हैं। फुल एंजॉय पुत्री कर रही है जी आज इस्लामाबाद इंशाल्लाह। ये जी इंटर हो गए हैं बर्ड पार्क है। पुत्र टूर के वेखी दे बतखा है, बतखा ए नहीं फातिमा आन दिया बतखा है ना। ये देखें जी बड़ा प्यारा इन्होंने माहौल बनाया हुआ है, बिल्कुल सही। जिस तरह ये परिंदे जिस तरह रहते हैं, इनको इस तरह का माहौल दिया हुआ है। और ऊपर इन्होंने बड़ा जाल लगाया हुआ है कि बाहर नहीं जा सकते, ये यहाँ पर ही रहेंगे और लोग देखें इंजॉय करें। कबूतर हैं, मोर है, बतखें हैं और मज़ीद परिंदे हैं। इंशाल्लाह मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें ये बड़े तोते, ये है जी कबूतर। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान तेरी कुदरत, जिसने इतने प्यारे परिंदे बनाए। ये है जी मोर। और ये देखें ये तोता, ये देखें ये ग्रीन पैरट, इंडियन रिंग नेक, ये मुझे बड़े पसंद है। ये देखें ये ओपनली फिर रहे हैं वहाँ बाहर। ये देख, इनको भी पता है यहाँ बाहर नहीं जा सकते, पकड़ नहीं सकते, ये भी नहीं उड़ रहा था। ये जी बर्ड्स पार्क है लेक व्यू में। तो माशाल्लाह बड़ा प्यारा इन्होंने बनाया हुआ है। ऊपर दूर तक इन्होंने जाल लगाया हुआ है और ये अंदर बिल्कुल इस तरह का माहौल दिया गया है। परिंदे जिस माहौल में रहते हैं, जो परिंदा तो खुले फजा में उड़ रहे हैं। यहाँ पर लोग भी घूम रहे हैं, इनको देख रहे हैं। बड़ा प्यारा मौसम भी है और माहौल भी है। पुत्री भी इंजॉय कर रही है, साथ उन्होंने म्यूजिक लगा के, साथ म्यूजिक इंजॉय करें, साथ परिंदे इंजॉय करें, साथ पुत्री इंजॉय करें। माशाल्लाह पुत्री म्यूजिक लाए, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो। चल गई, चल चल। ओवे तोते फिरदे पे, वो नहीं लव बर्ड हवा सोने लगते नहीं। ये देखें जी ऑस्ट्रेलियन बजरी तोता, ओपन मैंने कभी नहीं देखा। ये बैठे हुए हैं जी, ये देखें।
अल्हम्दुलिल्लाह जी, बर्ड्स पार्क बड़ा इंजॉय किया मैंने। ज़िंदगी में आज तक इतना बेहतरीन माहौल वाला मंज़र नहीं देखा कि खुली फ़ज़ा में दरख्तों के अंदर परिंदे घूम रहे हैं, आप उनको देख रहे हैं, साथ आप भी इंजॉय कर रहे हैं। तो भी परिंदे वगैरह देख नहीं, अभी पुत्री कहती है मैंने झूले लेने हैं। यहाँ से गाड़ी निकालूँगा, यहाँ से गाड़ी निकालनी है, दूसरी साइड जाना है, वहाँ पर लेने हैं झूले। ये जी हॉरर हाउस है, यहाँ पर इंटर होने लगे हैं। चल इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ मेरे नाम। ये हॉरर हाउस बना हुआ है, पता नहीं किस तरह का डरावना घर। ठैपा में दूर लो। चलो जी एंट्री। ओ बुलावे है, ओ आत्मा फातिमा कहती मैंने देखना है लेकिन डर रही है। ओ निकल आई, ओ बड़ा निकल आई। वे फातिमा वे ना, फातिमा भी डर रही है। फातिमा को वे ना, कोनी बुला, कोनी बुला, कोनी बुलावे, कोनी बुलावे, कोई शह नहीं होवे। होवे मजा आ रहा है। फातिमा है वे बुलावा, ओ नहीं बुलावा, ओ नहीं। ये जी हॉरर हाउस भी खत्म हो गया है। ये जी लास्ट झूला रह गया आज का, ये ट्रेन का झूला लेना है। देखिए आप, ये आ रही है अभी, ये झूला लेना है। ये जी इशारा मारने की कोशिश करेंगे कि गुब्बारा जो है ना फटता है या नहीं। हाँ जी अभी लग गया जी। सरकार ट्राम मिल गई है इस्लामाबाद से। ये सेव मार्ट है, यहाँ से मिली है ये ट्राम, ये छोटी पुत्री के लिए। ये जी घूम फिर के हम आ गए। अभी भूख लग गई है, खाना खाना है, उसके बाद जाएंगे जी होटल में। ये पुत्री जा रही है तो अभी यहाँ खाएंगे खाना इंशाल्लाह, तो उसके बाद होटल वापसी। अभी जी
सबसे पहले पेट पूजा, फिर काम दूजा, 2-3 वीडियो इकट्ठी हो गई हैं, अभी अपलोड करनी है। यहाँ पर सर्विस का थोड़ा मसला है, जैज़ वीडियो अपलोड नहीं कर रही। बस जैज़ का नेटवर्क जो है थोड़ा स्लो मुझे लग रहा है। तो अभी यहाँ पर खाना खाएंगे और घर जाके करेंगे आराम। तो इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद।